अगर आपके घर में ये सिरप है तो तुरंत फेंक दो, क्योंकि राजस्थान में 3 बच्चों की जान ले चुका है ये सिरप और ये नंबर बढ़ता ही जा रहा है। जब एक बच्चे के पेरेंट उस डॉक्टर के पास गए जिस डॉक्टर ने ये सिरप प्रिस्क्राइब की थी, तो उस डॉक्टर ने उन पेरेंट्स को सेटिस्फाई करने के लिए वो मेडिसिन खुद लेकर दिखाई। पता चला कि 8 घंटे तक डॉक्टर भी अपनी गाड़ी में बेहोश पड़ा था, जिसके बाद गवर्नमेंट ने सब जगह से इस मेडिसिन को बैन कर दिया। एंड द डेंजरस थिंग इज जुलाई से लेकर अब तक खाली राजस्थान में 1.33 लाख कफ सिरप बोतल्स ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं। लेकिन सबसे डिस्टर्बिंग चीज ये भी है कि ये मेडिसिन 40 बार टेस्ट में फेल हो चुकी है, फिर भी हर जगह डिस्ट्रीब्यूट करी जा रही है। वैसे ये मेडिसिन कायसन फार्मा ने बनाई थी, जो इस तरह से दिखता है।